क्या तुमने सोचा हमें हिचकी क्यों आती है? बचपन में हमें तो ये बताया गया कि हमें जब कोई याद करते हैं तो हिचकी आती है। असल में इसके पीछे कारण क्या है, चलिए हम आपको बताते हैं। तो देखो, हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक डायफ्राम नाम का मसल होता है। अब ये डायफ्राम ऊपर नीचे होता है जब हम सांस लेते हैं, ताकि लंग्स को जगह मिल सके हवा भरने के लिए। और होता क्या है, जब हम खाना जल्दी जल्दी खाने लगते हैं या फिर फटाफट ठूसने लगते हैं तो हमारा पेट में जगह नहीं बच पाता है। तब हमारा पेट फूल जाता है और इसे फूलने की वजह से डायफ्राम ऊपर नीचे सही से काम नहीं कर पाती। तो डायफ्राम अजीब तरीका से काम करने लगती है, मतलब जल्दी जल्दी करने लगती है। इसी वजह से लंग्स भी अच्छे से काम नहीं कर पाता। इसी वजह से गले में मौजूद एक मसल जो सांस लेते वक्त और छोड़ते वक्त बंद होती है और खुलती है, और उसके ही दौरे पड़ने लगते हैं। इसी वजह से हमें हिचकी आने लगती है। क्या आपके साथ ऐसा कभी हुआ है? कमेंट में बताएं। लाइक सब्सक्राइब जरूर करना।